3 लाख से भी कम में आप इस बाइक को लेके जा सकते हो। कहां से? सुपर मशीन्स व्हिच इज अवेलेबल इन Let's hear the sound of the Acropole. Yo, what's up guys? Me Supercars Emsha. आज मैं तुम्हारे लिए लेके आया एक नया शोरूम सुपर बाइक्स का, जहाँ पे अंडर वन रूफ you'll find new bikes, old and service also. So guys, subscribe this channel and hit the bell icon. अगर आपको बाइक खरीदनी है सस्ती, अच्छी, नई और पुरानी, तो चलते हैं हम आपको अंदर लेकर दिखाने वाले। एक से एक स्टॉक में खड़ा हुआ है, तो stay tuned and let's go. So guys, जहाँ पर हम आज खड़े हैं इसका नाम है सुपर मशीन्स, एंड जो इसके नीचे शोरूम है which is सुजुकी का ऑथराइज्ड सर्विस सेंटर, एंड दैट इज फॉर द न्यू बाइक्स। और इसी के नीचे आपको मिल जाता है सर्विस सेंटर फॉर सुजुकी। मतलब अंडर वन रूफ यू विल गेट ऑल सर्विसेज। इफ यू वांट टू बाय न्यू बाइक, चले जाओ यहाँ पर। अगर खरीदनी है आपको सेकंड हैंड बाइक, तो चले जाओ ऊपर, और सर्विस कराएं तो नीचे आ जाते हैं। बट हम स्टार्ट करते हैं आपको दिखाना सबसे पहले सस्ती बाइकें व्हिच आर ऑन द फर्स्ट फ्लोर। So let's go with us and let's showcase you those bikes which are standing inside. So guys, I am gonna take you inside this showroom, जहाँ पर खड़ी है 50 से भी ज्यादा बाइकें। मतलब Honda is here, Suzuki is here, Kawasaki is here, and Triumph, Ducati, each and every bike is inside, and even though Harley Davidson, that is to be 13 plus. तो एक बार मेरे साथ अंदर आ जाओ, और बाइक की डील्स होने वाली है बहुत ही ज्यादा खास। So guys, come inside and you can see these bikes which are standing here. मतलब It's like a heaven for bikers. मतलब heaven मतलब स्वर्ग है आपके लिए, because यहाँ पर almost 50 plus bike are standing. Each and every company, as I said, Triumph and Ducati, Kawasaki, Suzuki, each and every bike. So भाई एक बारी देख सकते हो, these are lineup of Kawasaki over here, and that you can see over there. You can see Harley Davidson. It's almost 13 plus bike are standing here. And if you talk about Ducati, you can see this one, rare piece, which is Panigale, that is known as V4S. Then you have Ducati again, Ducati. Then we have Diavel, and again Diavel is there. And BMW S1000 RR, Versus is there, Desert Mod is there, Daytona is here. मतलब भाई एक से एक बाइक यहाँ पर खड़ी हुई है। आज मैं जो आपको कंटेंट दिखाने वाला हूँ, दिस इज रेयरेस्ट। सो टुडे होल सोल मैं ही आपको, आई एम द प्रेजेंटर टुडे। वी डोंट हैव एनी स्पोक पर्सन फ्रॉम द शोरूम इटसेल्फ, सो मैं ही तुम्हें बताने वाला हूँ। Let's grab the price list for you guys because you want to know the price of these bikes. तो एक बार हम प्राइसेस उठा लेते हैं और आपको बताते हैं कैसे कैसे प्राइस होने वाले हैं। तो गाइस, मैंने आप लोगों के लिए ढूंढ लिया सबसे सस्ती बाइक। मुझे पता था कि आपके कॉलेज खत्म हो गया है, यू वांट टू स्टार्ट योर करियर ऑन क्रूजर बाइक, कि आपने अपने पापा को परेशान कर रखा है कि मुझे बाइक लेके दे दो। तो मैंने सबसे पहले आपके लिए बाइक ढूंढ ली है व्हिच इज हार्ले डेविडसन की 750, और ये वाली होने वाली है व्हिच इज इन मेटल ब्लैक कलर, ब्लशी डिजाइन के अंदर आपको मिल रही है। एक्स्ट्रा एक्सेसरीज क्या मिलने वाली है? आपको एक गार्ड मिलेगा, प्लस गार्ड के साथ आपको हाईवे फुट पैड मिलेंगे। इसके अलावा इसमें सब कुछ स्टॉक है, राइट। बट अब इसकी जो डील इसकी बहुत ही ज्यादा खास होने वाली है, और इसकी डील होने वाली है आज आपके लिए। ये बाइक होने वाली है 2014 व्हिच इज दिसंबर की रजिस्टर्ड फर्स्ट ओनर बाइक, सिर्फ और सिर्फ 14,000 चली हुई है, और इसका प्राइस है बहुत ही खास व्हिच इज 2,85,000। मतलब हाँ, 3 लाख से भी कम में आप इस बाइक को लेके जा सकते हो। कहां से? सुपर मशीन्स। सो गाइस, अगर आपको पर्ल व्हाइट कलर पसंद है और आपको 750 लेनी है, तो ये एक और खड़ी है यहाँ पे। ये वाली है आपकी 2019 स्ट्रीट 750, ड्रिवन है 24,000 किलोमीटर्स, यूपी रजिस्टर्ड है, और ये मिलने वाली है आपको 4,75,000 के अंदर। अब ये होने वाली है आपकी स्ट्रीट रॉड 750, एपी रजिस्टर्ड, 15,000 किलोमीटर ड्रिवन, एंड ये है आपकी 2020, और इसकी प्राइस है 4,99,000 रुपीज।
और 3.5 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगी आपको ये 2017 का मॉडल, 14,000 चली हुई। और ये वाली मिलने वाली है आपको 4,75,000 के अंदर। इसमें लगा हुआ है एक्स्ट्रा एग्जॉस्ट, यू कैन सी बहुत अच्छी कुशनिंग सीट्स लगी हुई है इसके अंदर, और कलर है इसका टोटली ब्लैक। तो गाइस अगर आप फैट बॉब ढूंढ रहे हो अपने लिए, तो ये खड़ी है आपकी मैट ब्लैक कलर के अंदर, जो है 2020 का मॉडल और चली हुई सिर्फ 4,000, सेकंड ओनर बाइक है। आपको इस पे मिलेगा बैक रेस्ट, वैंस एंड हाइंस के एग्जॉस्ट मिलने वाले हैं आपको इसके अंदर, और बाइक टोटली मेंटेन्ड है। और इस बाइक की आस्किंग होने वाली है 14 लाख रुपीज ओनली। और बाकी इसकी फोटोज वगैरह लेनी हो तो आप सुपर मशीन नंबर पे मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस पर कॉन्टैक्ट कर लेना टू बाय दिस बाइक। दो खड़ी है 48 और एक खड़ी है 883। आप इनको भी देख सकते हो, बहुत ही प्यारे कलर में है। एंड यू कैन सी द डिटेलिंग ऑन द टैंक, ब्यूटीफुल फ्रॉम द कंपनी इटसेल्फ। और ये देखो, ये बहुत शाइनिंग कर रही है, राइट। सो ये दोनों ही बाइक भी टोटली मेंटेन है, एंड यू कैन बाय दिस बाइक अगेन फ्रॉम सुपर मशीन। इसका प्राइस होने वाला है 3 का, एक का है 5,25,000 और जो है जीजे रजिस्टर्ड, और एक का है प्राइस 7,25,000 which is registered again GJ with the fancy number, or you can say VIP number 3333. So guys, this is the amazing deal is standing here, which is known as Suzuki GSX-R. कहीं पे भी easily available नहीं होने वाली, but color you can check, black and grey दोनों ही metallic color हैं। You'll get a carbon fiber here, carbon fiber is here, and you'll get these levers, different levers, plus knuckle guard is here, and exhaust from CR Race Fit। हम रैप भी करेंगे इसको, you can see the tire, you can see the alloy wheel in a golden color। भाई अमेजिंग बाइक, ऐसी अमेजिंग डील इजीली नहीं मिलती। यहाँ भी आपको कार्बन फाइबर मिल रहा है, राइट। तो ये बाइक आपको इजीली किसी शोरूम में मिलेगी नहीं, बट ये मिल रही है आपको सेकंड ओनर डेली रजिस्टर्ड GSX-R which is 2012 मॉडल। मतलब इतना पुराना मॉडल होने के बावजूद इतनी खूबसूरत बाइक लग रही है, एंड यू कैन अंडरस्टैंड द कंडीशन ऑफ दिस बाइक। ओनली ड्रिवन 23,000 किलोमीटर, और ये मिलने वाली है आपको 9,50,000 रुपए में। कहां से? सुपर मशीन्स एट नारायणा। Let's hear the sound of this bike. Stay tuned. So the sound is similar to Hayabusa, I can guess that, or similar kind of a sound you'll get in this engine too. So ऐसी बाइक, ऐसी अमेज डील्स इजीली नहीं मिलती हैं। यूनिक बाइक अवेलेबल है यहाँ पर जो इजीली नहीं मिलती। कटाना आई सेड दिस इज अ यूनिक बाइक ओवर हियर, एंड सस्ती बाइक भी आपको मिल रही है हार्ले डेविडसन की, प्लस आपको मॉन्स्टर भी सस्ते मिल रही है, प्लस आपको स्क्रैम्बलर भी सस्ते मिल रहे हैं यहाँ पर। अब मैं लेके चलता हूँ आपको यहाँ पर जो खड़ी हैं बाइकें फ्रॉम कावासाकी। अगर कावासाकी की बाइक की बात करें तो 1 2 3 4 5 6 और एक होगी ये 7, और एक खड़ी है वहां पे पीछे वर्सेस, राइट। तो गाइस 8 बाइक खड़ी है यहाँ पे वर्सेस मिलाकर। तो बात करते हैं सबसे पहले जो सबसे आजकल ट्रेंडिंग में हाइब्रिड आप बाइक मांगते हो, जो फर्स्ट गियर में 100 टच करती है, दैट इज नोन एज ZX10R। यस, निंजा ZX10R। अभी तक आपने बहुत सारी चैनल पे देखी होंगी ZX10R, बट इफ यू टॉक अबाउट दिस बाइक, इस बाइक का कलर इज डिफरेंट, इट्स फ्रॉम द कंपनी इटसेल्फ। इसमें नो रैप, नथिंग, नो कस्टमाइजेशन, एवरीथिंग फ्रॉम कंपनी इटसेल्फ। बट इसमें कुछ एक्सेसरीज लगी हुई है, जैसे कि इधर आए एक बारी, इसमें मोटोग्राफिक्स के स्टिकर्स वगैरह लगे हुए आप देख सकते हो, राइट। ब्यूटीफुल कलर। अब बाइक की आवाज जरूर सुनना, और इसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है SC प्रोजेक्ट का, SC प्रोजेक्ट इंस्टॉल्ड हुआ है, और इसमें कार्बन फाइबर भी प्लेस है, टैंक पैड भी लगे हुए हैं, और फॉग प्रोटेक्टर्स भी लगे हुए हैं इसके अंदर, फ्रेम स्लाइडर्स भी लगे हुए हैं। यू कैन सी दिस, द कवर, चेन कवर आपको मिलता था कार्बन फाइबर एक्चुअल। नाउ वी गोना हियर द साउंड ऑफ दिस बाइक, जो आपको कर देगा दीवाना। So it's very amazing sound, मतलब SC प्रोजेक्ट का इसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है, साउंड बहुत ही सूदिंग होने वाला है। So you can buy this bike from Super Machines again. So guys, I know कि आप अमेज फील कर रहे होंगे इस कलर को देखिए, क्योंकि कलर का नाम है डियाब्लो ब्लैक। ऑल्दो इट्स थोड़ा सा ब्लू कलर का टोन देता है, बट इट्स डियाब्लो ब्लैक। सिर्फ और सिर्फ 9,000 किलोमीटर चली हुई है, 2022 का मॉडल है, फर्स्ट ओनर है, और ये है रजिस्टर्ड HR। एंड इफ यू वांट टू बाय दिस बाइक, इसकी आस्किंग है 17,99,000 रुपीज एट सुपर मशीन्स।
विद एक्स्ट्रा लोडिंग्स आपको मिल रही है ये वाली बाइक। नाउ इफ यू टॉक अबाउट अनदर ZX10R एक ये खड़ी हुई है और ZX10R एक ये खड़ी हुई है। दीज आर द ओल्डर शेप जो इससे पहले आती थी। अगेन कलर इज डिफरेंट मिलने वाला है आपको इस बाइक का। सी दी साइड मिरर विच इज डिफरेंट अगेन। यहाँ पे नकल गार्ड्स मिल रहे हैं आपको और आपको इसके अंदर एक्स्ट्रा क्या क्या मिलने वाला है बात करते हैं। इसके अंदर दिस एग्जॉस्ट फ्रॉम CR रेसिंग, बहुत ही ज्यादा इसका भी अमेज साउंड होने वाला है, तो जस्ट ध्यान देना। So, ये बाइक होने वाली है आपकी PB रजिस्टर 2021, ओनली ड्रिवन 11,000 किलोमीटर्स और इसकी आस्किंग है 17 लाख रुपीस। सो अगर आप सस्ते प्राइस में और लो बजट में सर्च कर रहे हैं सुपर बाइक एंड दैट इज फ्रॉम द कावासाकी, मिल रही है आपको निंजा 650 और जो होने वाली है बहुत सस्ते प्राइस में। इसका प्राइस होने वाला है आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ 4,75,000 जो रजिस्टर्ड है 2020, ओनली ड्रिवन है 9,000 किलोमीटर, सिर्फ 9,000 किलोमीटर ड्रिवन है और इसके अंदर भी लगा हुआ है एग्जॉस्ट कस्टमाइज। तो इसकी आवाज एक बार सुन लो, बाइक होने वाली ये भी बहुत जबरदस्त। साउंड इज समथिंग डिफरेंट, नॉट नॉर्मल वन। So I guess guys, इसकी तो आवाज ही बिल्कुल अलग होने वाली है एंड यू कैन बाय दिस बाइक इन जस्ट लाइक 4,75,000 में मिल रही है आपको ये निंजा 650। तो गाइस अब इस वाली की बाइक आवाज सुनो, ये भी आपकी निंजा 650 है बट इसकी आवाज चेक करते हैं कैसी होने वाली है। अब इसकी आवाज बहुत ही साइलेंट है बिकॉज इट्स अ स्टॉक एग्जॉस्ट। So guys, बात करें इस 650 निंजा की तो बहुत ही प्यारा कलर है। इसके अंदर डिजिटल क्लस्टराइजर मिलने वाला है आपको, फ्रॉक प्रोटेक्टर मिलेंगे, फ्रेम स्लाइडर्स मिलने वाले हैं आपको, बैक कार्ड्स मिलने वाले हैं और इसमें स्टॉक एग्जॉस्ट मिलेगा, इसमें एक्स्ट्रा एग्जॉस्ट नहीं है। इसमें टैंक पैड मिल जाएगा इसके अंदर। बाइक का कलर बहुत अमेज है, मैट एंड वाइट एंड ग्रीन कलर मिक्स है, बहुत ही प्यारी लग रही है। तो ये बाइक आपकी होने वाली है 2020 का मॉडल, फर्स्ट ओनर, दिल्ली रजिस्टर्ड, 16,000 किलोमीटर ड्रिवन है ये और इसका प्राइस होने वाला है 6,25,000 रुपीज फॉर यू गाइस। यू कैन ग्रैब दिस डील फ्रॉम सुपर मशीन्स। सो गाइस अब एक और बाइक खड़ी है आप लोगों के लिए व्हिच इज निंजा 1000 SX ABS के साथ मिलने वाली है आपको, व्हिच इज विद द स्टॉक एग्जॉस्ट, फ्रेम स्लाइडर्स, टैंक पैड मिलने वाला है इसके अंदर और ये बाइक होने वाली है गुजरात रजिस्टर्ड एंड यू कैन बाय दिस बाइक इन जस्ट 8,25,000 को भी आप ग्रैब कर सकते हैं यहाँ से। तो आई बिलीव आपको इस टाइम सारी तरीके की बाइक दिख रही है जो आपको इजीली हर शोरूम पे नहीं मिलने वाली है बट यहाँ पर अवेलेबल है। तो जैसे कि आपको चाहिए Z900 विच इज नेकेड बाइक, तो ये क्या है यूके रजिस्टर्ड। इसके अंदर भी बात करें तो स्टॉक एग्जॉस्ट मिलने वाला है, कलर आपको वही है जो इसका फेवरेट कलर होता है कंपनी का और ये Z900 आपको मिलने वाली है 2022 का मॉडल, सिर्फ और सिर्फ चली हुई है आपकी 8,000 किलोमीटर। ये सेकेंड ओनर बाइक होने वाली है और इसके अंदर प्राइस होने वाला है आपका 9,25,000 रुपीज। यू कैन ग्रैब दिस डील फ्रॉम हियर। अब एक बार कैमरा यहाँ से घुमाएंगे, यहाँ पे आपकी ZX10R एक और खड़ी हुई है लिमिटेड एडिशन एंड दिस बाइक इज विद दिल्ली नंबर 700 व्हिच इज अ फैंसी नंबर अगेन। बाइक की बात करें तो ये है आपकी कावासाकी की ZX10R व्हिच इज अ ओल्डर मॉडल, दिल्ली रजिस्टर्ड है, फैंसी नंबर के साथ है, एक्सेसरीज भरपूर लगी हुई है। यू कैन सी दिस कार्बन फाइबर हियर, ठीक है, यू कैन सी दी थाई पैड, यू कैन सी दी टैंक पैड ओवर हियर। All right. Apart from this, you'll get a Akrapovic in this. बहुत एक्सपेंसिव एग्जॉस्ट है ये, इसके अंदर ये भी लगा हुआ है और हम सुनाते हैं आपको इसकी आवाज और बताएंगे इसकी आपको डिटेल्स। प्लस मिलेंगे आपको फोक प्रोटेक्टर्स, प्लस मिलेंगे आपको फ्रेम स्लाइडर्स। इसकी सुनते हैं हम आवाज, तो हम देखेंगे ध्यान इसके एग्जॉस्ट पे और हम करते हैं इसको स्टार्ट। अभी ये कॉल स्टार्ट है, लेट्स हियर द साउंड। अमेजिंग साउंड राइट। Akrapovic का थोड़ा साउंड डिफरेंट होता है, बहुत ही अमेजिंग साउंड है। यू कैन बाय दिस बाइक बिकॉज ये एग्जॉस्ट ही अपने आप में महंगा है। ये मिलेगी आपको 2019 का मॉडल, ड्रिवन है 15,000 किलोमीटर
और second on a bike है, and you can grab this deal in just 14,75,000 rupees at Super Machines. तो गाइस ऑलमोस्ट मैंने सब आपको सारी की सारी कावासाकी दिखा दी। अब हम चलते हैं, आपको दिखाएंगे अब हम ट्रायम्फ की बाइक, एंड देन विल मूव टू डुकाटी। तो गाइस जैसे कि आपने Z900 तो देखी है, नेकेड सुपर बाइक, बट दे हैव ट्रायम्फ की जो खड़ी हुई है यहाँ पे, नेकेड स्पोर्ट एंड दैट नोन एज स्ट्रीट ट्रिपल। स्ट्रीट ट्रिपल दो खड़ी हैं, सफायर ब्लैक कलर में, एक खड़ा आपका डियाब्लो रेड, आज रजिस्टर्ड, दिस वन इज रजिस्टर्ड पंजाब। बाइक ये वाली है 2021, ये है 2018, और दोनों बाइक हैं अमेजिंग। 18 वाली का प्राइस होने वाला है 7,50,000 इसका रेड वाली का, और इसका प्राइस होने वाला है 8,99,000 रुपीज। बाइक की डिटेल्स एक बार चेक कर सकते हैं आप, यू कैन सी दीज बाइक। इसमें स्टॉक एग्जॉस्ट है, इसमें लगा हुआ है कंपनी फिटेड, इसमें लगा हुआ है आफ्टर मार्केट। यहाँ मिलते हैं आपको टैंक पैड, थाई पैड दोनों साइड में मिल जाते हैं, ठीक है। और कलर ये बहुत ज्यादा अमेज है, बट इसकी अगर आवाज सुन लेते हैं, लेट्स चेक द साउंड ऑफ दिस बाइक। ये कोल्ड स्टार्ट हो चुकी है, इसकी आवाज सुनते हैं। समथिंग वेरी डिफरेंट एंड रेयर मिल रही है आपको इसके अंदर, स्ट्रीट ट्रिपल के अंदर। बहुत ही प्यारी अमेजिंग आवाज है, और इसमें कंपनी का एग्जॉस्ट नहीं लगा हुआ, इसमें भी आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट है। आई एम गोना टेल यू द कंपनी नेम जो इसके अंदर लगा हुआ है, विच इज टॉस। यू कैन गेट टॉस एग्जॉस्ट इनसाइड दिस। अब हम बात करते हैं इस वाली ट्रिपल की, विच इज लेटेस्ट मॉडल, ऑलमोस्ट 2021, जैसा मैंने आपको बताया, और इसकी आवाज सुनाते हैं हम आपको। जस्ट स्टे क्लोजर और ध्यान देना इसकी आवाज पे। समथिंग डिफरेंट। Amazing. मतलब इसका और भी साउंड अलग है। मतलब अगर आप पसंद करते हो डिफरेंट काइंड ऑफ सुपर बाइक जो देती है बहुत ही अलग आवाज, तो यू कैन ग्रैब दिस डील फ्रॉम हियर। ट्रायम्फ की खड़ी है ट्रिपल दो, ठीक है। अब ट्रायम्फ की दो बाइक और खड़ी है जो आपको इजीली नहीं मिलती, जिसको कहते हैं हम डेटोना। तो डेटोना में देखो दो बाइक खड़ी है, वन इज इन रेड, वन इज इन व्हाइट। एक खड़ी है आपको दिल्ली रजिस्टर्ड, एक खड़ी है डब्ल्यू रजिस्टर्ड, विच इज WP वेस्ट बंगाल। तो दोनों ही बाइक है अमेजिंग, एंड साउंड भी उनका होने वाला है अमेजिंग। तो बात करें इन दोनों बाइक की और डेटोना की, तो व्हाइट वाली डेटोना है आपकी 2016, और ये वाली भी 2016 है। रेड वाली चली हुई है आपकी 25,000 किलोमीटर, ये चली हुई 18,000 किलोमीटर। और रेड वाली है आपकी फर्स्ट ओनर, ये है आपकी सेकेंड ओनर। और इन दोनों का प्राइस होने वाला है, रेड वाली का प्राइस है आपका 8,99,000 रुपीज, और इसका प्राइस होने वाला है 8,25,000 रुपीज। तो इन दोनों का एक बार फ्रंट चेक करते हैं। फ्रंट भी बहुत खास है, इसमें सब ग्राफिक्स वगैरह इसके अंदर लगे हुए हैं। यू कैन सी दिस ब्यूटीफुल बाइक, और ये भी देख सकते हो शानदार दोनों बाइकें खड़ी हुई हैं। हम सुनाते हैं आपको इसकी आवाज। जैसा कि आपको टर्बोजेट के इंजन की आवाज आती है, सूदिंग साउंड, शूम शू लाइक अ व्हिसल, वो साउंड भी इसके अंदर मिल रहा है। तो अमेजिंग बाइक है, आप इनको ले सकते हो। जब आप राइड करोगे ये एक अलग ही टॉर देती है कि तो डिफरेंट बाइक इजीली मार्केट में नहीं मिलती हैं, तो रेयरेस्ट टू फाइंड, एंड दीज टू बाइक्स आर अवेलेबल हियर, सो यू कैन ग्रैब दिस डील फ्रॉम हियर। वन इज हियर व्हिच इज Desert X, and this one is Ducati Diavel, and Ducati Diavel is here, Ducati Diavel is here, और Ducati Diavel is here. So प्लस यहाँ मिलती है आपको स्क्रैम्बल 1, 2, 3, और एक खड़ी है सस्ती बाइक विच इज इन 5,99,000, दिस इज Benelli which is 600i. You can grab this deal from here easily. ये भी नहीं मिलती है, बट इस बाइक का भी साउंड बहुत अच्छा होता है। Let's showcase the sound of this bike too. So 6 लाख रुपए के अंदर आपको मिल रही है प्यारी सी बाइक 600i फ्रॉम Benelli, आप ले सकते हो, which is Assam registered, just and just 6 lakh rupees. Now they have Scrambler, और Scrambler के कलर ग्राफिक्स देखोगे, that is from the company itself, different, easily नहीं मिलने वाले हर शोरूम पे आपको, बट यहाँ पे मिल रहे हैं। You can see this beautiful seat यहाँ मिल जाती है, इसके अंदर सीट डिफरेंट मिल जाती हैं। टॉमिक नोनी के आपको मिलता है इसके अंदर। तो ये वाली स्क्रैम्बलर आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ
4,75,000 में 2015 का मॉडल है, 37,000 किलोमीटर ड्रिवन है। और अगर हम इसकी बात करें ऑरेंज कलर की, ये मिलेगी आपको 5,25,000 रुपीज की, जो है 2017 का मॉडल और 20,000 ड्रिवन है। और ये वाले मिलने वाली है आपको 5 लाख रुपीज के अंदर, जो 31,000 चली हुई है और HR रजिस्टर्ड है। तो तीनों बाइक खड़ी है यहाँ पर कम बजट के अंदर, आप इनको भी ग्रैब कर सकते हैं। अब बात करते हैं डुकाटी की और बाइक जो है ये, व्हिच इज डियावल। डियावल खड़ी है आपके पास मैट ब्लैक कलर के अंदर। ये चली सिर्फ 10,000 किलोमीटर, सेकंड ऑनर 2015 ब्लैक कलर। सो गाइस, इफ यू वांट टू ग्रैब द डील ऑफ डुकाटी मॉन्स्टर, ये खड़ी है आपकी टोटली न्यू बाइक जिसकी आस्किंग है 9,45,000। अमेजिंग बाइक, डिजिटल HUD मिलने वाली है आपको इसके अंदर, यू कैन सी दिस। और ओनली 5,000 किलोमीटर चली हुई है। ऐसी बाइक कहाँ मिलती हैं? सिर्फ और सिर्फ सुपर मशीन्स में, इजीली हर शोरूम पे नहीं मिलने वाली है। इसको भी आप यहाँ से ग्रैब कर सकते हैं। डिटेलिंग चेक करो, वन ऑफ द ब्यूटीफुल बाइक जो मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है। इसकी लाइट्स भी बहुत प्यारी होती हैं, यू कैन सी दीज LED। अमेजिंग फ्रंट ऑफ द बाइक, टायर भी टोटली अनयूज्ड, जैसे कि मैंने बताया 1500 किलोमीटर का बाइक चली हुई है। सिर्फ और सिर्फ कुछ इसमें एक्स्ट्रा नहीं लगा, सब कुछ कंपनी फिटेड है। सी द टेल लाइट, ब्यूटीफुल टेल लाइट दिखाता हूँ मैं इसकी, बहुत ही अमेजिंग टेल लाइट आती है इसकी। इसका अलॉय व्हील इज सो ब्यूटीफुल। Exhaust is from the company itself. Let's hear the sound of this bike. Amazing sound, so much ब्यूटीफुल बाइक। ऑल्दो साउंड उसका वो नहीं मिलता जो आपको नॉर्मल सुपर बाइक में मिलता है, बट इसका साउंड अलग होता है। सो इस बाइक का प्राइस होने वाला है 22,50,000 रुपीज, विच इज पैनेगल V4S। अगर आपको चाहिए रेड कलर के अंदर डुकाटी मॉन्स्टर, दिल्ली नंबर रजिस्टर्ड है, और ये बाइक आपको मिलने वाली है सिर्फ और सिर्फ 7 लाख रुपीज के अंदर, और चलिए सिर्फ 6,000 किलोमीटर। इसी की तरह में हमें V4 में खड़ी है एक और बाइक, विच इज डियावल डुकाटी की, एंड दैट इज टू बी वेरी न्यू, नॉन रजिस्टर्ड। और ये बाइक है टोटली अनटच्ड बाइक, जो आपको मिलने वाली है 27 लाख रुपए के अंदर, और ये वाली बाइक चली हुई आपके 1500 किलोमीटर। और इस बाइक का साउंड और ब्यूटीफुल, तो आपको पता ही कितनी ब्यूटीफुल बाइक है ये। और हम इसको करते हैं अब हम ऑन, ठीक है। इसमें मिलेगा आपको डिजिटल क्लस्टनाइजर, बैजिंग मिलती है इसके अंदर। नाउ वी गोना टर्न इट ऑन। Beautiful headlight, front is very bulky, you can see this। So ऐसी बाइक आपको इजीली नहीं मिलती है, जो खड़ी है सिर्फ और सिर्फ सुपर मशीन पे। वन ऑफ द ब्यूटीफुल अमेज बाइक, एग्जॉस्ट मिलने वाला है आपको इसके अंदर, which is from the company itself, you can see this। ठीक है, तो गाइस बहुत सारी बाइक यहाँ पे खड़ी हुई है, जैसे कि अब एक और बाइक खड़ी थी डियावल, ये वाली यहाँ पे खड़ी है, ब्लैक कलर के अंदर खड़ी है। ये खड़ी है डियावल 1260S, दिल्ली रजिस्टर्ड अगेन, और 1260S आपको मिलने वाली है 18,50,000 रुपए में, और ये रजिस्टर्ड है आपकी 2021 चली हुई, सिर्फ और सिर्फ 15,000 किलोमीटर। तो इसको भी आप ग्रैब कर सकते हैं, रेड कलर की आपको पुराने वाले स्टाइल में। अब वन ऑफ द सुपर बाइक, सुपर मशीन, जो ट्रैक पे भी चलती है, जो रेस भी लगाती है, वो है BMW की S1000RR। इसकी बाइक का मजा अलग ही है। ये BMW की वन ऑफ द अमेजिंग बाइक है, जो अभी करंट भी चल रही है। यू विल गेट फॉग प्रोटेक्टर, यू विल गेट फ्रेम स्लाइडर ओवर हियर। Apart from this, if we talk about the exhaust you will get from the Akrapovic itself, and the M, because it's a M performance model from the company। graphics आपको M performance मिलने वाले हैं, प्लस मिलता है आपको हाइड्रो डिप यहाँ कार्बन फाइबर वाला, and bike is amazing with the graphics। So now I'm going to turn it on this bike and let's hear the sound of the Akrapovic। मतलब इसका साउंड इतना ज्यादा है, you cannot even talk, and it's very amazing sound, one of the richest sound। You can see these light up beautiful lights over here, है ना अमेज। सो ये बाइक की डील के लिए you can contact these guys in order to buy, because it's not mentioned in the price list yet। तो आप इसको ग्रैब करने के लिए यहाँ पे आ सकते हैं और डिटेल पा सकते हैं।
तो गाइस अब एक और बाइक रह गई है डुकाटी की यहाँ पर, which is this, it's Desert X। ये आपको इजीली कहीं नहीं मिलने वाली है, कहीं नहीं मतलब कहीं नहीं मिलेगी इजीली, सबसे ज्यादा कम परचेज होती है प्लस, और ये वाली बाइक इजीली लोग लेते भी नहीं है, बट दिस बाइक इज अवेलेबल एट सुपर मशीन्स डराना। यू कैन बाय दिस एंड ग्रैब दिस डील। इसमें मिलता है आपको फोन होल्डर मिलता है इसके अंदर आपको यहाँ पर, एंड यू कैन सी दीज ग्राफिक्स, अ ब्यूटीफुल ग्राफिक्स ऑल अक्रॉस द बाइक, एंड इसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं लगा हुआ है अपार्ट फ्रॉम दीज गार्ड्स, these knuckle guards and the protectors over here. So you can see the fog lights over here, fog protector is there, engine guard is there, everything is totally top notch in this bike. It's Desert X, so let's hear the sound. So this bike is only driven 9,000 kilometer, 2023 model, only driven 9,000 kilometer, first owner, which is only and only in 19,99,000 rupees price. इसको आप यहाँ से ले सकते हो। और बात करें कावासाकी की एक और बाइक जो खड़ी है वर्सेस, इट्स अ टूरिंग बाइक अगेन, और टूरिंग बाइक आपको तो मिलती है प्लस ये होती है सस्ती बाइक अपार्ट फ्रॉम अदर बाइक्स। सो ये है आपकी कावासाकी की टूरिंग वर्सेस, विच इज ओनली एंड ओनली 5,25,000 रुपीज, 2017 मॉडल, 29,000 किलोमीटर ड्रिवन। आप इसको ले सकते हो। और इसके अंदर क्या क्या एक्सेसरीज लगी है, यू कैन सी दिस कार्ड्स ओवर हियर, यू कैन सी द engine protector over here with the graphics, tank pad, thigh pad, everything is installed। और इसकी सुनते हैं आप आवाज जो होने वाली अमेजिंग। अमेजिंग आवाज मिलने वाली है इसके अंदर भी, प्लस मिल रहा है आपको फॉग लाइट मिलने वाली है यहाँ पे, यू कैन सी। सो एवरीथिंग इज प्लेस्ड in this bike, and that is totally top notch in mint condition you will get. So in order to buy this bike, the price is only and only 5,25,000। और एक और खरीदी है touring bike which is from the Triumph, which is Tiger। You can buy this bike and details are, so Tiger 1200 ये खड़ी है आपके लिए, 2022 का मॉडल है, मैट खाकी ग्रीन कलर आपको इसके अंदर मिला है, दिल्ली रजिस्टर्ड है, सिर्फ और सिर्फ चली हुई है 13,000 किलोमीटर, फर्स्ट ओनर, और इसका प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 16,99,000। 16,99,000 को मिलती है आपको। प्लग मिलते हैं ये कार्बोरेट से यहाँ मिल रहे हैं, प्लस आपको यहाँ पे ये मिल रहा है, यू कैन सी एवरीथिंग इज स्टॉक। प्लस मिलेगा आपको इंजन प्रोटेक्टर मिल जाएगा इसके अंदर, फॉग प्रोटेक्टर्स मिल जाएंगे। Amazing sound on this bike too. So you can grab any bike, almost 50 plus bike are available here, right? मैंने आपको almost सारी बाइक दिखा दी है यहाँ पे जो यहाँ खड़ी हुई है, but you can contact Super Machines and you can get the details of these bike from here. Price आपको होने वाली है बहुत ही अच्छे, you can get the discount on each and every bike from here. You need to take a name of Supercars Emsha and you can grab the amount of 25,000 discount on any bike which is above 10 lakh rupees. Below 10 lakh, you can grab the 10,000 rupees coupon code. For that, you need to contact me in order to buy this bike. So I'll give the coupon code. So guys, I hope आपको सारी बाइक अच्छी लगी. You can see this again, एक बाइक खड़ी हुई है. And one of my favorite is this. I believe आपको भी अच्छी लगी. One of the favorite bike of mine, which is S1000RR. Current favorite बाइक ये खड़ी हुई है. अच्छा, एक और बाइक जो मैंने आपको दिखाना भूल गया, वो बाइक थी ये, which is a different kind of a bike from Suzuki. You can see this beautiful bike and which is Katana. आपको मिलेगी ये Suzuki की Katana bike and you can see the details of this bike. It's a different kind of a bike, like सामने से लग रही है जैसे स्कूटी, right? But है ये सुपर बाइक, ब्राम्बो के इसमें डिस्क कैलिपर्स वगैरह लगे हुए हैं, right? ABS सब उसके अंदर मिलता है. So guys, if we talk about this bike Katana from Suzuki, easily कहीं available नहीं होगी, but ये यहाँ पर खड़ी हुई है, and you can grab the deal from here. For the price and for the details, you can contact Super Machines to buy this bike too. I have showcased you each and every bike which are standing here from Suzuki, from Triumph, from Ducati, from Harley Davidson, and from Benelli too. Every bike is available. You can grab the deal. If you want to get your bike service done, you can contact them. The service center is available below, which is from Suzuki. You want to buy the bike which is new, totally new, you can contact the authorized dealership जहाँ पे आपको नई बाइक मिल जाती है. And if you want to book your bike Hayabusa and all, कोई भी limited edition, कोई भी new edition आ रहा है, आप यहाँ पे आके बुक भी करा सकते हो.
तो सब कुछ अवेलेबल है गाइस। यही एकमात्र शोरूम है दिल्ली के अंदर जहां पे सारी चीज अवेलेबल होने वाली है। यू कैन ग्रैब द एक्सेसरीज, यू कैन बाय द न्यू बाइक, यू कैन बाय द सेकंड हैंड बाइक, यू कैन गेट योर बाइक सर्विस डन ओवर हियर। सो कहां आना है आपको? यहां पर। सो गाइस एज आई सेड कि ये शोरूम एक ऐसा शोरूम है पूरे नॉर्थ इंडिया के अंदर जहां से आप सुपर बाइक खरीद सकते हैं सुजुकी की। सो ये शोरूम है फॉर न्यू बाइक्स और वो शोरूम है फॉर ओल्ड बाइक्स, ठीक है। ये ओन करती है एक ही कंपनी। सो एज आई सेड दैट नॉर्थ इंडिया के अंदर दिस इज द ओनली शोरूम फ्रॉम सुजुकी जहां पर आपको सुपर बाइक्स मिलती हैं। सो यू कैन सी द लेटेस्ट वन, द एडिशन of Suzuki Hayabusa is standing over here in grey metallic color. One of the fastest selling super bike in India. सबसे ज़्यादा इसी बाइक को पसंद करते हैं। Apart from these machines are also standing for showpiece. You can say again they have a latest Suzuki. And recently इसे launch हुई, आपने देखा था that V-Strom is standing over here, which is in blue and yellow color. You can see the beautiful color over here. Apart from this, another color is standing over here, V-Strom in black. With something costing around 12 lakh, 11 to 12 lakh. तो जैसे कि मैंने बात करी थी आपसे कि न्यू शोरूम और फॉर ओल्ड शोरूम, सो दिस इज अ सर्विस सेंटर विच इज बिलो। तो भाई सारा काम हो जाता है आपका अंडर वन रूफ। सो आई बिलीव यू लाइक द वीडियो, यू लाइक द स्टॉक, फॉर दैट यू नीड टू सब्सक्राइब दिस चैनल। फैमिली के अंदर जुड़ जाओ, शेयर कर दो इस वीडियो को जो इंडिया के किसी भी कोने से हो और उसको बाइक खरीदनी हो, वहां पे डिलीवरी हो जाएगी आप लोगों के लिए। दे ऑल्सो डील इन एक्सचेंज, दे ऑल्सो डील इन बाय बैक। तो भाई बेझिझक आप यहाँ से बाइक्स परचेज कर सकते हो एंड किसी भी स्टाफ से आप बात कर सकते हो बाय कॉन्टैक्टिंग ऑन देयर फोन नंबर्स। तो मेरे हिसाब से तो भाई आपको डिटेल वगैरह सब पसंद आ गई होगी। अगर कुछ मिस होगा तो बता देना, फीडबैक शेयर करना हो तो मुझे बता देना। हम अपने आप को इम्प्रूव भी कर रहे हैं। आप लोग हमारी फैमिली में जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, आगे बढ़ाइए अपने भाई को और लेके चलिए आगे, क्योंकि हम बनने वाले हैं आने वाले टाइम में बहुत बड़ी फैमिली एंड वी गोना सून कवर द 1 million टू। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, हैव अ वंडरफुल डे और राम राम सभी भाइयों में। थैंक यू।